सूरत में वेकेशन में कहाँ खाने जाते हो? नोमैड्स पिज्जा, क्या टका लाइव स्ट्रीम, अच्छा, एंड स्ट्रीट फूड में कुछ खाते हो आप? स्ट्रीट फूड में कहाँ जाते हो खाने? फ्रैंकी ऐसा कुछ खा लेते हैं। तो फ्रैंकी कोई बेस्ट लगती है सबसे ज्यादा। कहाँ की खाते हो? कोई स्पेसिफिक जगह? डुमस के साइड या मुगदला के साइड या बेसिक के साइड। स्ट्रीट फूड में मेरा फेवरेट है सबसे आलू पूरी। कोई स्पेसिफिक जगह की खाते हो? कहाँ की खाते हो? आलू पूरी हमारी एयरपोर्ट के सामने एक मतलब कॉम्प्लेक्स टाइप कुछ है, वहाँ आलू पूरी बहुत मस्त होती है, बेस्ट आलू पूरी।